बाकी मशीनों में ऐलान किए हैं अगर बाई चांस कल अगर खरीदी रहेगी तो आप लोग अपने अपने घरों में नमाज सावन का ये मस्जिदों में 5 आदमी का परमिशन मिला के मस्जिदा के सामने आके आप बनाओ तो सब कुछ जरूर मत करो ऐसा लोगों मैं वही बोला देखते उधर का क्या है मालूम की नमाज नहीं वही ऐलान कर रहे थे ना मतलब देखिए कल होगा कंफर्म मीटिंग हुआ क्या आज होगा सऊदी में एक दिन पहले होता आज देखे तो कल पहला रोजा रहेगा जुम्मा है क्या जुम्मा का पहला रोजा है हाँ और हम लोग का शनिचर लेकिन ऐसे बनाना देखते क्या है सबसे आने दिया कुछ नहीं कि घर में बाइक बड़ी ऐसा होगा ना कंटाल आ रहा है हमारे वहाँ तो घर बड़े रहते हैं छोटे घर में एक ही रूम में रहना हाँ नहीं जी हमें क्या सोचे शादी है शादी जो है तुम के आके होंगे हमें भजन भजन खाना वाना ठीक है घंटे ही हो गया आप तो बड़ा में ना बस धुआं में लग रही घर पे नहीं है हेलो घर में नहीं चाहिए हाँ हेलो अस्सलामुअलैकुम और बोलो कैसे क्या है घर पे है तबीयत कैसी है हाँ ठीक है सब अच्छे हैं पुलिस सही नहीं है क्या बोले हर कोई मेरे को फोन कर बोले यही बोल रहे तेरे लिए लॉकडाउन बहुत अच्छा है बोले घर में चले